क्या आपको मालूम है कि जबड़े का ये मामूली सा कड़कना आपके लिए कितनी बड़ी मुश्किल बन सकता है? तवज्जो फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मेडिको रूट्स अस्पताल से। आज हम जबड़े की एक ऐसी बीमारी पर बात करेंगे जिससे लाखों लोग परेशान हैं, लेकिन उसे नज़रअंदाज कर देते हैं। अगर आपको खाना चबाते हुए तकलीफ होती है या जबड़ा भारी महसूस होता है, तो ये टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट यानी TMJ डिसऑर्डर की अलामत हो सकती है। TMJ वो जोड़ है जो आपके निचले जबड़े को खोपड़ी से जोड़ता है। ये जिस्म के पेचीदा तरीन जोड़ों में से एक है। इस जोड़ के अंदर एक छोटी सी कुशन जैसी डिस्क होती है जो हरकत को आसान बनाती है। जब ये डिस्क अपनी जगह से हट जाए तो जबड़ा खोलने पर वो मखसूस कड़क या पॉप की आवाज आती है। इसकी सबसे बड़ी वजह ज़हनी तनाव है, जिसकी वजह से हम लाशऊरी तौर पर अपने दांत पीसते या जबड़े को भींचते हैं। रात को सोते वक्त दांत पीसने से इस जोड़ पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है। इसके अलावा जबड़े पर लगने वाली चोट या दांतों की गलत तरतीब भी इसकी वजह बन सकती है। अगर इसका वक्त पर इलाज ना किया जाए तो जबड़ा मुकम्मल तौर पर लॉक हो सकता है और शदीद सरदर्द जिंदगी भर का मसला बन सकता है। अक्सर लोग इसे आम सरदर्द समझकर दवाइयाँ खाते रहते हैं, जबकि असल मसला जबड़े में होता है। मेडिको रूट्स अस्पताल में हम इस बीमारी की तशखीस के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। हम MRI और एक्सरे के ज़रिए जोड़ की असल हालत का जायज़ा लेते हैं ताकि सही इलाज शुरू किया जा सके। इब्तदाई इलाज में हम मरीज़ को कुछ अरसे के लिए नर्म ग़िज़ा पर रहने का मशवरा देते हैं। सोजिश कम करने के लिए गर्म और ठंडी टकोर भी बहुत मुफीद साबित होती है। हमारे माहिर फिजियोथेरेपिस्ट आपको मखसूस वर्जिशें सिखाते हैं जो जबड़े के पट्ठों को पुरसुकून करती हैं। दांतों को घिसने से बचाने के लिए नाइट गार्ड या स्टेबलाइजेशन स्प्लिंट एक बेहतरीन हल है। अगर रिवायती तरीकों से फ़र्क ना पड़े तो मेडिको रूट्स में हम जदीद लेज़र थेरेपी का इस्तेमाल करते हैं। ये तरीका दर्द को फ़ौरन कम करने और टिश्यूज़ की मरम्मत में हैरत अंगेज़ काम करता है। हम रीजेनरेटिव मेडिसिन के ज़रिए जोड़ की कुदरती चिकनाहट को भी बहाल करते हैं। हमारा मकसद सिर्फ दर्द ख़त्म करना नहीं, बल्कि आपके जबड़े की मुकम्मल हरकत को बहाल करना है। हम हर मरीज़ के लिए मखसूस प्लान बनाते हैं ताकि आप बग़ैर किसी तकलीफ़ के बोल सकें, मुस्कुरा सकें और अपनी पसंदीदा ग़िज़ा से लुत्फ़अंदोज़ हो सकें। अगर आपको जबड़े में मामूली सा दर्द भी है तो आज ही मेडिको रूट्स अस्पताल से राब्ता करें और एक बेहतर ज़िंदगी की तरफ कदम बढ़ाएं। मज़ीद तिब्बी मालूमात के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरे भी इस बीमारी से आगाह हो सकें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।